नमस्कार दोस्तों, कौर्स किचन में आपका स्वागत है। आज हमने बेसन का हलवा बनाया है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 2 चम्मच देसी घी लिया है, आधी कटोरी बेसन, आधी कटोरी चीनी, 2 इलायची, थोड़ा सा पानी और थोड़े से बादाम लिए हैं। हमने जिस कटोरी से बेसन लिया था वही 3 गुना उससे ज़्यादा हमने पानी ले लिया है। मतलब 1 कटोरी बेसन है तो हमने 3 कटोरी पानी ले लिया है। इसको हमने एक पैन में डालना है। इसके अंदर अब हम 2 इलायची को ऐसे ही तोड़ लेंगे हाथों से और इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही में हमने अपनी चीनी डाल देनी है। इसको एक बार हल्के से हिला देना है और पानी को अच्छे से बॉईल होने तक हमने पकाना है। अब हमने एक कढ़ाई के अंदर 2 चम्मच देसी घी ले लिया है। घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब इसके अंदर हम अपना बेसन डालेंगे। इसको आपने लगातार हिलाना है, बिल्कुल हाथ रुकने नहीं चाहिए क्योंकि बेसन बहुत जल्दी नीचे लग जाता है तो आपके हलवे में कड़वापन आने लग जाएगा। इसलिए आपको लगातार इसको साइडों से अच्छी तरह हिलाना है। आपको पता ही है कि सर्दियाँ आ चुकी हैं और ये देखिए हमारी चाशनी भी बन चुकी है एक तरफ। इसको बंद कर देंगे और इसको भी हिलाते रहेंगे लगातार। सर्दियाँ आ चुकी हैं, बच्चों को बहुत जल्दी ज़ुकाम हो जाता है। आप रात को इसको थोड़ा सा ये खिला दीजिए बच्चों को, बहुत अच्छा रहता है ठंड में ये खाना। बेसन का हलवा बहुत अच्छा होता है, गर्म होता है। धीरे धीरे इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, एकदम ऐड नहीं करेंगे। यहाँ पर हम बेसन का हलवा बना रहे हैं। अगर आप बेसन का शीरा बनाना चाहते हैं तो आप पानी की जगह दूध ऐड कर सकते हैं। ये देखिए धीरे धीरे इसके अंदर पानी ऐड करना है वरना लम्प्स बन जाएंगे बेसन के अंदर। अच्छे से पानी अब्जॉर्ब हो जाए वैसे ही आप थोड़ा सा और पानी डाल दीजिए और साइडों से इसको अच्छे से हिलाइए। जैसे ये अच्छे से भुन जाएगा कढ़ाई आपकी बिल्कुल साफ होने लग जाएगी। थोड़े से इसी के अंदर आप बादाम डाल दीजिए, काजू डाल दीजिए। ठंड में ये सब चीज़ें खानी बहुत अच्छी होती हैं, खास करके बच्चों को, और बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। लीजिए हमारा हलवा तैयार है। 2 मिनट के इसको और भूनेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसको प्लेट में निकाल लेंगे और ऊपर से थोड़ा सा और हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, बादाम डाल देंगे, काजू डाल देंगे। लीजिए हमारा हलवा तैयार है। गर्मा गर्म